गाड़ी सर्विस करनी है, हो जाएगा, उतरो चेक कर लो। तो टाइम लगेगा? रख के जाना पड़ेगा, 2-1 घंटा लगेगा, हो जाएगा। देख लो और कितना खर्चा आएगा वो बता देना मुझे। खर्चा तो भाई बनने के बाद ही पता चलेगा, ऐसे नहीं पता चलेगा। देख लो। चलो मैं देख के बताता हूँ। जाऊँ तो फिर मैं? हाँ जाओ, मैं आपको कॉल करूँगा। A few moments later. पैसा हो गया गाड़ी? हाँ हो गया भाई साहब, चेक कर लो। कितना खर्चा हुआ है? भाई साहब 5,000 रुपये हुआ है। 5,000? हाँ तो